एक घना जंगल था। उस जंगल में ही एक बहुत बड़ा और ताकतवर हाथी रहता था। हाथी को अपनी ताकत पर बहुत घमंड था। वह रोज कहा करता था, इस जंगल में मुझसे ज्यादा ताकतवर कोई नहीं। एक दिन उसने पेड़ पर बैठी एक छोटी सी चिड़िया को देखा। हाथी हंसते हुए बोला, अरे इतनी छोटी होकर तुम यहाँ क्या कर रही हो? चिड़िया ने शांति से कहा, ताकत सिर्फ शरीर की नहीं होती, समझदारी की भी होती है। हाथी जोर से हंसा और चिड़िया की बात को नजरअंदाज कर दिया।